शर्म छोड़ो भैया, जहां से धंधा बन सकता है वहां शर्म करने का कोई मतलब नहीं। और जिन लोगों से आप शर्म करते हो सर, आपका घर नहीं चलाने वाले हो, आपको एक रोटी नहीं देने वाले। वो कहते हैं ना, जब गरीबी दरवाजे से अंदर आता है ना, तो सबसे पहले रिश्तेदार उसी दरवाजे से निकल जाते हैं, आपके जान पहचान वाले उसी दरवाजे से निकल जाते हैं, क्योंकि उनको डर होता है कि भैया इसके पास पैसा नहीं है, पैसा मांग लेगा। और इन्हीं की परवाह तो हम सबसे ज्यादा करते हैं, ये लोग क्या सोचेंगे। अरे क्या सोचेंगे वाले चचा।